अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है शाहिद और मेरे यूट्यूब चैनल इलेक्ट्रोटॉनिक्स में आप सबको खुशामदीद। दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं एक डेटा केबल टेस्टर। हमारे पास जो इस तरह के केबल होते हैं डेटा केबल, तो इनको चेक करना मल्टीमीटर वगैरह से बहुत मुश्किल होता है। चेक तो हो जाते हैं लेकिन इनको चेक करना मुश्किल होता है। आज हम इन्हीं डेटा केबल को चेक करने के लिए टेस्टर बनाएंगे। बहुत ही आसान होगा, डेली लाइफ में बहुत ही ज़्यादा यूज़ होने वाला है। हम इन्हीं केबल्स को उसी टेस्टर से चेक करेंगे कि ये केबल्स ठीक है या फिर ठीक नहीं है। तो चलिए केबल टेस्टर को बनाते हैं। तो केबल टेस्टर को बनाने से पहले जो हमारे पास रिक्वायर्ड कंपोनेंट्स है उनमें है सबसे पहले ये एक USB जैक, ठीक है, और एक है ये मोबाइल चार्जिंग जैक। अगर आपके पास C टाइप है तो आप वो यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं फ़िलहाल यही वाले यूज़ कर रहा हूँ। और इसके साथ हमें चाहिए 4 LEDs, किसी भी कलर की आप ले सकते हैं लेकिन 4 लेनी है। और एक रजिस्टर ले सकते हैं आप 100 ओहम का या 150 ओहम का। मैं 150 ओहम का ले रहा हूँ। और एक छोटी सी PCB या फिर आप कार्डबोर्ड भी ले सकते हैं, प्लास्टिक भी ले सकते हैं उसके ऊपर चिपकाने के लिए, लेकिन मैं सोल्डरिंग करूँगा। तो चलिए अब हम सर्किट डायग्राम की तरफ चलते हैं। सबसे पहले हम बनाते हैं ये मोबाइल चार्जिंग जैक, मोबाइल चार्जिंग जैक। और हम साथ में लेंगे यहाँ पे एक USB जैक। इसके भी यहाँ 1 2 3 4 हमारी 4 टर्मिनल्स होते हैं। अब हम बनाएंगे LEDs। ये LED का सिंबल होता है, जो पॉजिटिव पार्ट है वो हमें कनेक्ट कर देना है इस तरह से, और चारों LEDs को हम इस तरह से कनेक्ट कर देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, ये 4 LEDs हैं मेरे पास। इनके यहाँ पे लिख देता हूँ LEDs। ये पॉजिटिव है LED का, ये नेगेटिव है LED का। और इसके साथ जो बस ये जो जैक है इसके सब टर्मिनल्स को मैंने शॉर्ट कर देना है इस तरह से। अब जो LEDs है इनके ये जो नेगेटिव टर्मिनल है मुझे इनको भी सबको शॉर्ट कर देना है। यहाँ पर जो ये पॉइंट है, जो इनका सबको मिला के जो एक पॉइंट बन गया है, यहाँ पे मैं 100 ओहम का एक रेजिस्टर कनेक्ट कर देता हूँ, या फिर 150 ओहम का। क्वार्टर वाट में, हाफ वाट में आप अपनी मर्ज़ी का ले सकते हैं, लेकिन मैं क्वार्टर वाट का यूज़ कर रहा हूँ। ये 2 टर्मिनल निकल आए और यहाँ पे मैंने सप्लाई कनेक्ट करनी है नेगेटिव और पॉजिटिव। आप यहाँ पर 9 वोल्ट सप्लाई भी कनेक्ट कर सकते हैं, 5 वोल्ट सप्लाई भी कनेक्ट कर सकते हैं, 12 वोल्ट भी कनेक्ट कर सकते हैं। सर्किट बिल्कुल सेम वर्क करेगा। तो ये है सर्किट, सिंपल सा। देखिए मैंने जूम कर दिया है, इस तरह से ये सर्किट है। हमने बिल्कुल सेम इसी तरह से बनाना है। तो फ्रेंड्स देखिए, ये मैंने टेस्टर कंप्लीट कर दिया है। ये मैंने जैक लगा दिया, इसको थोड़ा सा अच्छे से मैंने सोल्डर कर दिया है ताकि ये हिले जुले भी नहीं, ठीक है। और यहाँ ये देखें मैंने ये रजिस्टर लगा दिया, नहीं TV लगा दी इसको, कि अगर आप 5 वोल्ट से कनेक्ट करना चाहे और 6 वोल्ट से, 9 वोल्ट से, 12 वोल्ट से कनेक्ट करना चाहे तो ईज़िली कनेक्ट कर सकते हैं। और ये 4 LEDs मैंने इस तरह से लगा दी, और ये इसका जैक USB जैक इस तरह से लगा दिया। तो चले अब हम इसको टेस्ट करते हैं। मेरे पास ये बैटरी है, 9 वोल्ट की बैटरी है, बट इसके वोल्टेजेस है 5 वोल्ट के 6 वोल्ट, इतने इसके आउटपुट पे आ रहे हैं, ठीक है। मैं इसको लगाऊंगा सबसे पहले इस पे चेक करने के लिए। तो फ्रेंड ये डेटा केबल थे हमारे पास, हम इन्हीं को चेक करेंगे, ठीक है। बिल्कुल सेम उसी तरह से करेंगे। यहाँ पे हम ये USB जैक लगाएंगे, जैक में हम केबल एक तरफ कनेक्ट करेंगे और दूसरी तरफ हम ये इसको इस तरह से कनेक्ट कर देंगे। फ्रेंड्स मैंने ये डेटा केबल जब कनेक्ट किया, देखे चारों LEDs ऑन हो रही है, तो इसका मतलब ये वाला केबल बिल्कुल ओके है। अब मैं इसको हटा के ये दूसरे केबल देखता हूँ, इसको कनेक्ट करके। देखिए फ्रेंड्स, इसकी ये 3 LEDs ग्लो कर रही है, ये चौथी LED ग्लो नहीं कर रही। इसका मतलब इसमें एक वायर ख़राब है। आपको नज़र आ रहा होगा या नहीं इस पर, लेकिन ये वाली LED ग्लो नहीं कर रही। ठीक है दोस्तों, तो ये था हमारा छोटा सा एक केबल टेस्टर, डेटा केबल टेस्टर, ठीक है। आप इस तरह से अपने घर पे बना सकते हैं। बस C टाइप की जैक है,
तो डेटा केबल भी है सी टाइप का, तो आप इस जैक की जगह पे वो सी टाइप का लगा सकते हैं, तो उससे सी टाइप की केबल भी चेक हो जाएंगी। तो आई होप के फ्रेंड्स आपको समझ आ चुका होगा और आपने एंजॉय भी किया हुआ होगा। तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।